السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه فلا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. محترم صدر اجلاس فضيلة الشيخ عبد السلام صاحب سلفي حفظه الله علماء کرام اور اس عظیم الشان اجلاس کے معزز شرکا، آج کے اس پروگرام اور آج کی اس نشست میں مجھے جس موضوع پر آپ کے سامنے گفتگو کرنی ہے وہ ہے ظلم کا انجام. میں اپنے موضوع پر کتاب و سنت کی روشنی میں کچھ باتیں جو آپ کی اور ہماری عملی زندگی سے تعلق رکھتی ہیں، ظلم کے وہ مظاہر جو معاشرے میں ہمیں اور آپ کو صبح و شام دیکھنے کو مل رہے ہیں، ان کے تعلق سے شرعی نقطہ نظر کی وضاحت میں آپ کے سامنے کرنے کی کوشش کروں گا. حضرات، کائنات کا قانون تکوینی ہو یا انبیاء و رسول کے ذریعے سے نازل کردہ قانون تشریعی، دونوں کی بنیاد اللہ تعالیٰ نے میزان عدل پہ رکھی ہے، انصاف پہ رکھی ہے. کائنات کا قانون تکوینی بھی انصاف پہ قائم ہے، شریعت کا قانون بھی انصاف پہ قائم ہے. قرآن مجید نے کہا قل امر ربی بالقسط، اے پیغمبر کہیے کہ میرے رب نے مجھے انصاف کا حکم دیا ہے. اور زمین و آسمان کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے کہا والسماء رفعها ووضع الميزان الا تطغوا في الميزان. تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے کائنات کے قانون تکوینی اور قانون تشریعی دونوں کو انصاف پر استوار کیا ہے، اور انصاف اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہیں. انصاف کرنے والے بندے اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہیں. لسان نبوت کا ارشاد ہے المقسطون على منابر من نور ان یمین الرحمن، کہا کہ کل حشر کی عدالت قائم ہوگی. تو اللہ کے وہ بندے جو زمین پہ انصاف کرتے تھے، ظلم کرنے سے بچتے تھے اور ہمیشہ انصاف کے تقاضوں پہ قائم رہتے تھے، وہ روز حشر نور کے ممبروں پر سرفراز کیے جائیں گے جو ممبر کے رحمان کے داہنی جانب رکھے ہوئے ہوں گے. اور احادیث میں کہا گیا کہ جن سات خوش نصیبوں کو عرش الہی کا خصوصی سایہ نصیب ہوگا، اس میں سے ایک امام عادل، انصاف پسند بادشاہ، جو اپنی رعایا کے درمیان انصاف کیا کرتا تھا، ظلم سے بچا کرتا تھا، اس کا شمار بھی ان خوش نصیبوں میں سے ہوگا جنہیں عرش الہی کا خصوصی سایہ نصیب ہوگا. حضرات، انصاف اللہ تعالیٰ کو اس قدر عزیز ہے کہ انسان تو انسان، کائنات کی وہ بے زبان مخلوقات جو مکلف نہیں ہیں اور جو قانون جزا و سزا سے مستثنا ہیں، لسان نبوت کا ارشاد ہے کہ اگر ظلم ان مخلوقات کے درمیان بھی پایا جائے تو عارضی طور پر روز حشر ان کے درمیان بھی تصفیہ کیا جائے گا. چنانچہ لسان نبوت کا ارشاد ہے کہ اگر اس دنیا میں کسی سینگ والی بکری نے بغیر سینگ والی بکری پہ ظلم کیا ہوگا، ستایا ہوگا، تو کل روز حشر اس بے سینگ والی بکری کو سینگ دیے جائیں گے
और कहा जाएगा कि जिस सींग वाली बकरी ने तुझ पे जुल्म किया था उससे बदला ले दे। हजरात, जब कायनात की बेजबान मखलूकात के दरमियान अल्लाह ताला को जुल्म इस कदर नापसंद है तो इंसान अक्ल रखने वाला, शूर रखने वाला, समझबूझ रखने वाला अगर ये जुल्म करे तो सोचो कि अल्लाह तबारक व ताला के नज़दीक इसकी ये हरकत किस कदर मज़मूम और किस कदर काबिल मज़म्मत ना होगी। जुल्म क्या चीज़ है? अहले इल्म ने जुल्म की तारीफ़ करते हुए कहा कि वज़ उस शय फ़ी ग़ैर महल्लिही। जुल्म कहते हैं किसी भी चीज़ को उसके असली मकाम से हटा देना, किसी भी चीज़ को उसकी असली मकाम से हटाना जुल्म कहलाता है। और अगर शरीयत की इस्तेलाह की बात की जाए तो हम बिल इख्तिसार यूँ कह सकते हैं कि दूसरों की जान, दूसरों का माल और दूसरों की इज्जत व आबरू पे हमला करना ये जुल्म कहलाता है। आपको मालूम होना चाहिए जान वो मुसलमान की हो कि काफिर की, दोनों मोहतरम है। यह और बात है कि मुसलमान की जान ज़्यादा कीमती है। माल वो एक मुसलमान का हो कि काफिर का, दोनों मोहतरम है। इज्जत व आबरू एक मुसलमान की हो कि काफिर की, दोनों मोहतरम है, फ़र्क के मरातिब के साथ। बहकी की रिवायत है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबे खाना काबा से मुखातब होके कहा कि मा आज़मक व मा आज़म हुरमतक। कहा कि ए खाना काबा, तेरी अजमत के क्या कहने, तेरी हुरमत के क्या कहने, लेकिन ए खाना काबा वलल मुमिन आज़म हुरमतन इंदल्लाहि मिनक। कि एक मोमिन का की इज्जत व आबरू, एक मोमिन की जान, एक मोमिन का माल अल्लाह के नज़दीक तुझसे ज़्यादा मोहतरम है। बहकी रिवायत है। तो जुल्म का मतलब ये हुआ कि हमारी जानवी से नाहक किसी की जान पे हमला हो, कोई नाहक किसी का मर्डर करने की कोशिश करे, कोई नाहक किसी की जान ले, ये इतना बड़ा जुर्म है। बुखारी शरीफ में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला तुक्तलु नफ्सुन जुल्मा इल्ला कान अला इब्न आदम अल-अव्वल किफ्लुन मिन दमिहा लिअन्नहु अव्वल मन सन्न अल-क़त्ल। कहा कि इस दुनिया में जितने कत्ल नाहक होंगे, इस दुनिया में जितने मर्डर्स होंगे, इस दुनिया में जितनी जानें नाहक तलफ की जाएंगी, तमाम जानों का के वबाल का एक हिस्सा आदम के पहले बेटे काबिल के हिस्से में ज़रूर आएगा। लिअन्नहु अव्वलु मन सन्नल कत्ल, इसलिए कि इंसानियत कत्ल क्या चीज़ें नहीं जानती थी, कत्ल से नाआशना थी। काबिल वो पहला शख्स है जिसने इंसानियत को कत्ल से आशना कराया, अपने भाई हाबील का कत्ल करके। अब क़ियामत तक जितने कत्ल नाहक इस ज़मीन पर होंगे उसका वबाल कातिल के साथ साथ आदम अलैहिस्सलाम के पहले बेटे काबिल पे ज़रूर होगा। माल की बात हम करें, दूसरों का माल मोहतरम है। या अय्युहल लदीना आमनू ला तअकुलू अमवालकुम बैनकुम बिल बातिल। ईमान वालों, आपस में एक दूसरे का माल नाजायज तरीके से ना खाया करो। किसी का माल नाजायज तरीके से खाना जुल्म की बदतरीन शक्ल है। मीरास में बहनों का हक ना दिया जाए, मीरास में बहनों का हिस्सा ना दिया जाए और भाई सभी रख लें, जुल्म कर रहे हैं ऐसे भाई अपने बहनों पर। और आजकल तो आम एक आदत सी बन गई है वकीलों की ताकत की बुनियाद पर, ये जानते हुए भी कि ये ज़मीन हमारी नहीं है, ये जायदाद हमारी नहीं है, बस ये है कि मेरे पास एक बड़ा ही चर्ब जबान वकील है जो सच को झूठ बनाने का हुनर जानता है और झूठ को सच बनाने का फन जानता है। वकीलों की ताकत की बुनियाद पर दूसरों की जायदादों पर केस करना, अदालतों में ले जाना मामलात को, और वकीलों की चर्ब जबानी की बुनियाद पर अपने हक में दूसरों के माल को खर लेना, ये जुल्म की बदतरीन शक्ल है। लिसान नबूवत ने कहा, प्यारे नबी ने फरमाया कि लोगों, तुम में से दो शख्स मेरे पास अपना झगड़ा लेके आते हैं, जायदाद का झगड़ा होता है, ज़मीन का झगड़ा होता है, और जो हकदार होता है, जो सही मानों में वो मुँह मरा होता है, बोलने का तरीका नहीं होता, दलील पेश करने का तरीका नहीं होता, लेकिन जो नाहक होता है, जो शख्स बड़ा चर्ब जबान होता है, पेश करने का अंदाज है, इस्तदलाल का अंदाज है,
मैं अगर उसके इस्तिदलाल की वजह से उसके हक में फैसला कर दूं, उसकी चर्ब जबानी की वजह से उसके हक में फैसला कर दूं, तो उसे समझ लेना चाहिए कि मैं उसे ज़मीन नहीं दे रहा हूं, मैं उसे जहन्नम का एक टुकड़ा दे रहा हूं, मैं उसे ज़मीन नहीं जहन्नम का एक टुकड़ा दे रहा हूं। आज गली गली शहर शहर ये कहानियां और ये किस्से कि जो अरबाब असर रसूख हैं, जो मालदार हैं, सरमायादार हैं, कानूनी गुर जानने वाले हैं, वो मजबूरों ज़ईफों नादारों की जायदाद पे झूठे मुकदमे लड़कर उनके माल को अपने हक में करते हैं। वकीलों की चर्ब जबानी की बुनियाद पर अकबर इलाहाबादी ने कहा, पैदा हुए वकील तो शैतान ने ये कहा, पैदा हुए वकील तो शैतान ने ये कहा, लो आज मैं भी साहिब औलाद हो गया। हज़रात, माल मोहतरम है, इज्जत व आबरू मोहतरम है, इज्जत व आबरू मोहतरम है। एक मोमिन की इज्जत आबरू, किसी मोमिन को की तहकीर करना, किसी को हकीर समझना, किसी की ज़ात को अपने मजाक का मौजू बनाना, किसी पे नाहक तनकीदें करना, किसी पे नाहक तबसरे करना, ये सब इज्जत व आबरू से खिलवाड़ के वो तरीक़े हैं जो जुल्म की बदतरीन अकसाम में शामिल होती। देखिए असलाफ़ किराम रहमतुल्लाह अली मजमाइन, मुहद्दिसीन किराम रहमतुल्लाह अली मजमाइन ने हिफाजत हदीस की खातिर जरह तादील का बाब खोला, और ये जरह तादील का बाब ज़रूरी था, फ़र्ज था। अगर जरह तादील ना करते मुहद्दिसीन, सही और ज़ईफ़ हदीस में फ़र्क ना होता, सच्चा कौन है झूठा कौन है, सही कौन सी हदीस है ज़ईफ़ कौन सी हदीस है, तफरीक ना होती, ज़रूरी था। मुहद्दिसीन ने पूरी वजाहत से बयान किया कौन सा रावी कज़्ज़ाब था, कौन झूठा था, कौन बिदाती था, कौन खुराफी था, सब कुछ मुहद्दिसीन ने बताया। लेकिन मुहद्दिसीन का एहतियात देखिए, सुभान अल्लाह, अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, मुहद्दिसीन जानते हैं कि हम जो रावियाने हदीस पे जरा कर रहे हैं, ये उनकी इज्जत व आबरू, इनकी इज्जत व आबरू से ताल्लुक रखने वाला मसला है। अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से अइमा जरह तादीन ने लिखा है कि इमाम बुखारी किसी रावी पे जरा करते, इतने मोहतात अल्फाज इस्तेमाल कर दे, इतने मोहतात सीगे इस्तेमाल कर दे। अहले इल्म ने लिखा है कि इमाम बुखारी अगर किसी रावी के बारे में कहते हैं फी ही नजर फला रावी महल्ले नजर है, इमाम बुखारी अगर कह दे फला रावी महल्ले नजर है, तो ये इमाम बुखारी की जानिब से रावी पर शदीद जरा, जिसकी वजह से रावी पूरी तरह से नाकाबिले एतबार हो जाता है। जरा कितनी सख्त है और अल्फाज देखो कितने मोहतात फी ही नजर। ये अइम्मा सलफ और मुहद्दिसीन किराम रहमतुल्लाह अलैहि मजमईन का मनहज था। वो हिफाजत हदीस के तकाज़ों को समझते थे, सुन्नत रसूल की हिफाजत के तकाज़ों को समझते थे। बिदअती को बिदअती कहना भी ज़रूरी है, खुराफी को खुराफी बताना भी ज़रूरी है, और साथ ही बात जितनी है उतनी ही की जाए, हमारी जानिब से कहीं ज़्यादती ना हो जाए। फी ही नज़र अगर कह दें वो बहुत बड़ी जरह बन जाती थी। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के पास, हजरात जुल्म, जुल्म क्या चीज़ है, जुल्म से याद रखना, जुल्म से हुकूमतें ख़त्म हो जाती हैं, जुल्म से कौमें जवाल पज़ीर हो जाती हैं, जुल्म से इंसानी ज़िंदगी की तरक्कियां रुक जाती हैं, जुल्म से अल्लाह तबारक व ताला की नेमतें छिन जाती हैं, जुल्म से इंसान अल्लाह की रहमतों से महरूम हो जाता है, जुल्म से इंसान पर अल्लाह ताला का गैज़ो गज़ब नाजिल होता है। कुरान मजीद ने कौम आद का जिक्र जा बजा किया है, तारीख की वो कौम, वो ताकतवर कौम कि जिसको अल्लाह तबारक व ताला ने तेज़ो तुन आंधियों से हलाक किया, तेज़ो तुन आंधियों से हलाक किया, उस कौम आद का जुर्म कुरान क्या बताता है। उस कौम आद के अंदर कई जराइम थे, कौम आद का एक जुर्म सूरत शुआरा में यह बताया गया, वइदा बतशतुम बतशतुम जब्बारीन, वइदा बतशतुम बतशतुम जब्बारीन। कौम आद का एक जुर्म यह था, जिन जराइम की वजह से वो अजाब इलाही के मुस्तहिक बने, सबसे पहला जुर्म तो शिर्क, और शिर्क के बाद जो अखलाकी अमराज उस कौम के अंदर पाए गए, उसमें सबसे बड़ा मर्ज जुल्म। वइदा बतशतुम बतशतुम जब्बारीन, कि जब तुम किसी पे हाथ डालते हो तो जालिम बनकर हाथ डालते हो। मुफस्सिरीन ने लिखा है, यानी मतलब ये
छोटे छोटे जराइम पर बड़ी बड़ी सजाएं देना, छोटे छोटे जराइम पर बड़ी बड़ी सजाएं देना, बात बात पे गिरफ्त करना, बात बात पे पकड़ना, अफो दरगुजर नापैद था, माफ न करना वो नहीं जानते थे, यह ऐसा जुर्म है कि जिसकी वजह से कौमियात अजाब इलाही की मुस्तहिक ठहरी। तो हजरात, जुल्म एक ऐसी चीज है जिससे कौमें जवाल पजीर हो जाती हैं और हुकूमतें ख़त्म हो जाती हैं, तख्तो ताज जो है गिर जाते हैं जुल्म की वजह से। हजरात, तो मैं कह रहा था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुल्म के बुरे अंजाम से अपनी उम्मत को आगाह करते हुए फरमाया कि इत्तकुज़्ज़ुल्म, लोगों किसी पर भी जुल्म करने से बचो, फ़इन्नज़्ज़ुल्मा ज़ुलुमातुन यौमल क़ियामा, इसलिए कि जुल्म क़ियामत के रोज़ तारीकियों की शक्ल में आएगा। क़ियामत के रोज़ इंसान नूर के लिए तड़प रहा होगा, नूर के लिए तरस रहा होगा, रोशनी की तलाश में होगा, जालिम के आगे रोज़े हश्र, हश्र का दिन तारीख होगा, वो नूर की तलाश में हैरा वो सरगर्दा होगा, उसे रोशनी नहीं मिलेगी, जालिम जुल्मतों में दर बदर की ठोकरें खाएगा रोज़े हश्र। और मुस्लिम शरीफ की एक हदीस में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत में जालिम हुक्मरानों के पैदा होने की पेशिनगोई करते हुए फरमाया, सिन्फानी मिन अहलि नारी मिन उम्मती लम अराहुमा, आपने फरमाया मेरी उम्मतियों में जहन्नमियों की दो किस्में ऐसी हैं जिन्हें मैंने अपनी ज़िंदगी में देखा नहीं, मेरी उम्मत में जहन्नमियों की दो किस्में ऐसी हैं जिन्हें मैंने अपनी ज़िंदगी में देखा नहीं। मतलब ये है कि मुस्तकबिल में मेरी उम्मत में ये दो तबके पैदा होने वाले हैं। कहा पहला तबका कौन? कहा कौमुन माहुम सियातुन कादना बिल बकर यद्रिबूना बिहन नास وَنِسَاءٌ كَاسِيَاتٌ عَارِيَاتٌ مَائِلَاتٌ مُمِيلَاتٌ رُؤُسُهُنَّ كَاسِنَاتِ الْبُخْتِ لَا يَرِحْنَ رَائِحَةَ الْجَنَّةِ وَإِنَّ رِيحَهَا لَيُوجَدُ مِنْ مَسِيرَةِ 40 عَامًا। आपने फरमाया जहन्नमियों की पहली किस्म जो मेरी उम्मत में आगे चलकर पैदा होने वाली है, कुछ ऐसे लोग उनके हाथ में कोड़े होंगे, गाय और बैल की दुम की मानिंद कोड़े होंगे, यज़रिबूना बिहन्नास, और उन कोड़ों के ज़रिए से वो लोगों को नाहक मारा करेंगे। अहले इल्म ने कहा, शुर्राहे हदीस ने कहा, इससे मुराद ज़ालिम हुक्मरान जो अपने रियाया पे जुल्म करेंगे, अपनी पब्लिक को सताएंगे। ज़ालिम हुक्मरानों की पेशिनगोई की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और उन्हें साथ ही जहन्नम की वाइद भी सुनाई। और दूसरी किस्म आपने बताया, वनिसा उनका सियात नारियात, ऐसी औरतें मेरी उम्मत में पैदा होंगी जो कपड़े पहनकर भी बरहना रहेंगी, लिबास पहनकर भी बरहना रहेंगी। क्या मतलब है? आज इसको बखूबी समझा जा सकता है, लिबास पहना जाए लेकिन पूरी तरह सातिर ना हो, आधा बदन खुला हुआ है, लिबास पहना जाए मगर कपड़ा इतना पतला है कि कपड़े के दरीचे से बदन जाहिर हो रहा हो। अलगर्स व निसा उनका सियात नारियात माइलात ममीलात। तो हजरात, लिसान नबूवत ने ज़ालिम हुक्मरानों की पेशिनगोई की और कहा कि ज़ालिम हुक्मरान आएंगे जो अपनी रियाया को सताएंगे और इस जुल्म की वजह से वह इंदल्लाह जहन्नम रसीद होंगे। मगर हम बताएं, जुल्म एक ऐसा जुर्म, एक ऐसा गुनाह है, आखिरत में इसकी जो सज़ा है सो है। एक हदीस में प्यारे नबी ने फरमाया कि इस दुनिया में दो जराइम ऐसे हैं, दो गुनाह ऐसे हैं, उन गुनाहों की सज़ा आखिरत से पहले दुनिया में ज़रूर मिल के रहती है, और सारे गुनाह हैं उसकी सज़ा दुनिया में मिले ना मिले आखिरत में मिलेगी। लेकिन लिसाने नबूवत का इरशाद है कि दो जुर्म ऐसे हैं, दो गुनाह ऐसे हैं कि उनकी सज़ा दुनिया में भी मिलकर रहेगी। कहा पहला गुनाह वालिदैन की नाफरमानी, वालिदैन की नाफरमानी करने वाला, वालिदैन को सताने वाला, वालिदैन की इज्जत व आबरू से खिलवाड़ करने वाला, वालिदैन के सुकून ज़िंदगी को ज़ाय करने वाला, दुनिया ने देखा है और हम भी देखते हैं, आप भी देखते हैं कि अल्लाह ताला मरने से पहले उस शख्स को निशान इबरत बनाता है और उसने अपने माँ बाप के साथ जैसा सलूक किया है उससे बदतर सलूक करने वाली औलाद उसकी गोद में पलती है, बढ़ती है, और वैसे ही उसके साथ सलूक होता है। तो कहा पहला जुर्म जिसकी सज़ा दुनिया में मिलेगी वालिदैन की नाफरमानी, और दूसरा जुर्म कहा जुल्म,
कहा कि जुल्म भी एक ऐसा जुर्म है कि जिसकी सजा आखिरत से पहले दुनिया में मिलकर रहेगी। अगर आप तारीख से पूछेंगे, तारीख ने अपने पास सैकड़ों शहादतें महफूज रखी हैं, तारीख ने अपने पास सैकड़ों शहादतें महफूज रखी हैं। जालिम दुनिया में इबरत का निशान बनता है, रब्बुल आलमीन जालिम को आखिरत से पहले दुनिया में रुसवा करके रहता है। मैं तारीख के हवालों से आपके सामने गुफ्तगू करता चलूं, अहादीस के कुछ हवालों के जरिए आपके सामने गुफ्तगू करता चलूं, आपने तारीख में एक बहुत बड़े सफाक और खूनरेज इंसान का तذکرہ सुना है, हज्जाज बिन यूसुफ। हज्जाज बिन यूसुफ ये इतना बड़ा सफाक इंसान था, इतना बड़ा खूनरेज इंसान था कि लिसान नबूवत ने पेशिन गोई की थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में इरशाद फरमाया था, यकून फी सकीफिन कज्जाब व मुबीर, कहा कि कबीले सकीफ में एक कज्जाब और झूठा इंसान पैदा होने वाला है और एक मुबीर सफाक और खूनरेज इंसान पैदा होने वाला है। कज्जाब से मुराद मुख्तार बिन नबी उबैद अस्सकफी, जिसने दावा नबूवत किया था, और मुबीर से मुराद तमाम शुर्राए हदीस का इत्तेफाक है, हज्जाज बिन यूसुफ था। हज्जाज बिन यूसुफ इतना बड़ा जालिम है कि उसने एक बड़ी खिदमत की, कुरानी मजीद को एराब लगाया उसने। कुछ महासिन भी हैं, इमाम ज़हबी ने जब उसका जिक्र किया, उसके महासिन और उसकी खिदमत का जिक्र किया, तो इमाम ज़हबी ये कहने पर मजबूर हुए, हसनातुहु मग़मूरतुन फ़ी बहरि सय्यातिही, कहा कि उसकी ये कुछ अच्छाइयाँ ज़रूर हैं लेकिन इसकी ये अच्छाइयाँ उसकी बुराइयों के समंदर में गुम हो जाती हैं, कहीं नज़र नहीं आती। इतना बड़ा सफ़ाक और खूनरेज इंसान, लिसान नबूवत ने पेशिन गोई की, और जिसके बारे में तारीख की शहादत है, अगर आप मुबालगा कहें तारीख़ी किताबों में, कि 1,00,000 उलमा को इसने शहीद किया है, 1,00,000 उलमा को, इसमें मुबालगा भी मान लें, हज़ारों में तो ये तादाद बनती है। सबसे आखिरी शख्सियत जिसको हज्जाज ने कत्ल किया, सईद बिन जुबैर थे। सईद बिन जुबैर ने शहीद होते हुए दुआ की, कहा परवरदिगारा मेरे बाद इस जालिम को किसी और पर मुसल्लत मत कर। और सईद बिन जुबैर की दूसरी दुआ यह हुई कि अल्लाह ताला इस शख्स को इबरतनाक मौत दे। चुनाचे आप देखते हैं हज्जाज बिन यूसुफ इबरतनाक मौत मरा, उसके हाथ में एक जख्म निकला, जख्म देखते ही देखते सारे बदन में फैला और तड़प तड़प कर बड़ी इबरतनाक मौत मरा। जाहिर बात है कि जिस शख्स के माथे पर सैकड़ों हजारों अल्लाह वालों का के खून के धब्बे हों, रब्बुल आलमीन ने उसको दुनिया ही में निशान इबरत बना दिया, दुनिया ही में अल्लाह ताला ने इबरत की निशानी बना दिया। आप फितने खलके कुरान का तज़किरा आपने सुना है, इमाम अहले सुन्नत वल जमा इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह, जो अपनी जगह जाने माने मुहद्दिस, जाने माने फ़कीह और अकीदे अहलुल हदीस और मनहज सलफ़ के बानी मुअस्सिस और मनहज सलफ़ की सही वजाहत करने वाली शख्सियत, फितने खलके कुरान में इमाम अहमद बिन हम्बल को जिन आजमाइशों से गुजारा गया, तारीख जानती है कि इमाम अहले सुन्ना वल जमा को ऐसे कोड़े लगाए गए, खुद जल्लाद का इकरार है कि अहमद की पीठ पे मैंने वो कोड़े बरसाए हैं कि अगर एक हाथी की पीठ पे भी वो कोड़े बरसाए जाते तो हाथी भी चीख उठता, ऐसे कोड़े बरसाए गए। और इन तमाम साजिशों के पीछे जिस शख्स का किरदार था, वो मोतज़िली अहमद इब्ने अबी दुआद का था, काजी इब्ने अबी दुआद जो कि मोतज़िला का बानी है, मामून के दौर का काजी था, उसी ने मामून को वरगलाया था और वलगरा कर इमाम अहले सुन्ना पे आजमाइशें आई थीं। क्या अंजाम हुआ, इबरतनाक अंजाम हुआ इस जालिम का, फालिश का मर्ज लायक हुआ, आधा बदन शल हो गया, और शल हुआ भी तो ऐसा, उसका खुद बयान है, आखिरी ज़िंदगी में वो कहा करता था कि मेरा आधा बदन ऐसा है, मेरा आधा बदन ऐसा है कि अगर कैंचियों से भी काट लिया जाए तो मुझे खबर ना होगी, और आधा बदन ऐसा है कि उस पर मक्खी भी बैठ जाए तो मुझ पर क़ियामत गुजर जाएगी, मक्खी भी बैठ जाए तो क़ियामत गुजर जाए। आधे जिस्म की ये सूरत है और आधे जिस्म की ये सूरत है कि कैंचियों से काट भी लिया जाए तो मुझे एहसास भी ना होगा। हज़रात रब्बुल आलमीन का क़ानून है कि वो ज़ालिम को आखिरत से पहले दुनिया में इबरत का निशान बना के रखता है। ज़ुबैर इब्ने अवाम रज़ी अल्लाहु अन्हु कौन है, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमज़ुल्फ़ हैं, जिन्हें हवारी रसूलिल्लाह कहा गया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकर्रब सहाबी, आपके अपने नासिर मददगार मुखलिस सहाबी, ऐसे सहाबी को जो अशरा मुबशरा में से एक हैं,
زبیر ابن عوام کو ایک شخص نے قتل کر دیا، اس کا نام تھا ابن جرموز۔ ابن جرموز نے حواری رسول اللہ زبیر ابن عوام کو قتل کر دیا، شہید کر دیا، اور ظاہر بات ہے اللہ کا فرمان ہے حدیث قدسی میں، من عادا لی ولیا فقد اعزنته بالحرب، جو شخص میرے کسی ولی سے دشمنی کرے گا میں اس سے اعلان جنگ کرتا ہوں، اللہ کا فرمان ہے۔ زبیر ابن عوام جو حواری رسول اللہ تھے، ان کا مرڈر کیا اس شخص نے، ان کا قتل کیا ابن جرموز نے، وہ کیا ہوا اس کے بعد؟ ان کا قتل کرنے کے بعد زندگی کا سکون گنوا بیٹھا، زندگی کا چین گنوا بیٹھا، زندگی اضطرابات سے ایسے دوچار ہوئی کسی پل اسے چین نہیں ملتا تھا، اور جب سویا کرتا اتنے بھیانک خواب دیکھتا کہ ڈر کے اٹھ جاتا، نہ سوئے تو نیند آئے اور نہ جاگے تو سکون ملے، اتنا پریشان ہوا کہ خود مجبور ہو کر زبیر ابن عوام کے فرزند مصعب بن زبیر کی خدمت میں گیا اور جا کے کہا کہ مصعب اپنے باپ کے خون کا بدلہ لے لو، مجھے قتل کر دو، مجھ سے قصاص لے لو۔ مصعب بن زبیر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں اپنے بھائی عبداللہ بن زبیر سے مشورہ کرنا چاہتا ہوں۔ وہ عبداللہ بن زبیر کے پاس گئے، جا کے مشورہ کیا کہ بھائی ہمارے باپ کا قاتل قصاص کی پیشکش کر رہا ہے، کیا ہم قصاص لیں؟ عبداللہ بن زبیر نے کہا اس کا خون میرے باپ کے خون کے برابر نہیں ہو سکتا، اس کی جان میرے باپ کی جان کے برابر نہیں ہو سکتی، میرے والد تو حواری رسول اللہ تھے، نبی کے مقرب صحابی تھے، نبی کے مخلص صحابی تھے، نبی کے ناصر و مددگار صحابی تھے، میرے والد کا خون اس کے خون کے برابر نہیں ہو سکتا، ہمیں قصاص نہیں چاہیے، ہمیں آخرت کا بدلہ چاہیے، ہمیں آخرت کا بدلہ چاہیے۔ انہوں نے قصاص نہیں لیا۔ اب اس کی زندگی میں اضطرابات بڑھنے لگے بڑھنے لگے۔ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے سیرہ اعلام النبلاء میں کہ بالآخر اس نے ایک ناقص عمارت تھی، بوسیدہ عمارت تھی، ایک شخص سے کہا کہ دیکھو میں اس عمارت کے اندر جاتا ہوں، دیوار کو دھکا دے دینا۔ وہ عمارت کے اندر گیا اور باہر سے اس نے دیوار کو دھکا دیا، دیوار گر گئی اور گر کے اسی وقت انتقال کر گیا۔ حضرات، ظالم آخرت سے پہلے دنیا میں عبرت کا نشان بن کے رہتا ہے، وہ چاہے ظلم کسی بھی طرح کا ہو۔ حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے الدرر الکامنہ کے اندر لکھا ہے، حافظ ابن سند اللخمی کی سوانح حیات لکھتے ہوئے کہا، ابن حجر نے لکھا کہ وہ نسی غالب محفوظ آتی ہی، کہا کہ ابن سند اللخمی اپنے وقت کے بڑے عالم تھے، مگر مسئلہ یہ ہوا کہ اچانک ان کی یادداشت متاثر ہوئی، جو جو باتیں انہیں یاد تھیں ان کا سارا حافظہ جاتا رہا، سارا علم ضائع ہو گیا، حتی القرآن، یہاں تک کہ حافظ قرآن تھے، قرآن کا حفظ بھی ختم ہو گیا، کوئی چیز یاد نہیں رہی۔ اور اس کے بعد ابن حجر نے ابن سند اللخمی کا جو حافظہ ضائع ہوا، قرآن بھول گئے، علم بھول گئے، حدیثیں بھول گئے، اس کا سبب بتاتے ہوئے لکھا ہے، یقال ان ذلک کان عقوبۃ له لکثرۃ وقیعتہ فی الناس۔ ابن حجر کہتے ہیں کہ ہمارے زمانے کے اہل علم یہ سمجھتے تھے، کہ ابن سند اللخمی کی یادداشت جو اچانک اس طرح سے چھن گئی، یہ دراصل اللہ کا عذاب تھا انہیں، اس لیے کہ یہ لوگوں کی عزت و آبرو سے بہت زیادہ کھلواڑ کرتے تھے، رب العالمین نے اس کی سزا انہیں اس طرح دی کہ ان کی یادداشت چھین لی، ان کا حافظہ چھین لیا۔ حضرات، جیسے میں نے کہا، تاریخ نے سینکڑوں شہادتیں محفوظ کر رکھی ہیں، یہ چند نمونے میں نے آپ کے سامنے پیش کیے۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ظالم دنیا ہی میں عبرت کا نشان کیوں بنتا ہے؟ دیکھو، یاد رکھو، مظلوم ہمیشہ ظالم کے مقابلے میں مجبور ہوتا ہے، مظلوم کمزور ہوتا ہے، مظلوم مغلوب ہوتا ہے، مظلوم مقہور ہوتا ہے، اس کے اندر اتنی طاقت نہیں رہتی کہ وہ ظالم سے بدلہ لے سکے، انتقام لے سکے۔ مگر مظلوم کے پاس ایک ایسا ہتھیار ہوتا ہے جس ہتھیار کا کوئی جواب ظالم کے پاس نہیں، وہ ہتھیار کیا ہے؟ بدعا۔ ایک ظالم کسی مظلوم کو ستاتا ہے، کسی کو ستاتا ہے، تکلیفیں دیتا ہے، اس کی جان پہ حملے کرتا ہے، اس کی عزت و آبرو سے کھلواڑ کرتا ہے، اس کا مال چھینتا ہے، مظلوم کچھ نہیں کر سکتا، مگر وہ اتنا تو کر سکتا ہے کہ ایک آہ نکلتی ہے، وہ رب کو پکارتا ہے، اور اس کی پکار کے اندر اتنی تاثیر ہوتی ہے کہ مظلوم کی دعا
डायरेक्ट अर्शे इलाही को जाके खिटखिटाती है। लैसा बैनहा व बैन अल्लाह हिजाब, लिसान नबूवत का इरशाद है, मज़लूम की बद्दुआ, मज़लूम की आहों और अल्लाह के दरमियान कोई हिजाब, कोई आड़ नहीं होती। और जब मज़लूम आह निकालता है, जब मज़लूम की बद्दुआ निकलती है, तो अल्लाह ताला फरमाता है बेइज्जती व जलाली, अल्लाह फरमाता है बेइज्जती व जलाली लानसुरन्नहु वलौ बादा हीन, फरमाता है मेरे इज्जो जलाल की कसम, ऐ मेरे मज़लूम बंदे, इंतज़ार कर, मेरी मदद आकर रहेगी भले से ज़रा देर ही से सही। बेइज्जती व जलाली, रब्बुल आलमीन अपने इज्जो जलाल की कसम खा के कहता है कि मेरी मदद आकर रहेगी। और यहाँ मैं आपको एक बात ये भी बताता चलूँ, अल्लाह के पास दुआ की कबूलियत के लिए कानून अलग है और बददुआ की कबूलियत के लिए कानून अलग है। दुआ की कबूलियत के लिए ईमान शर्त है, दुआ सिर्फ मोमिन की कबूल होती है, काफिर की दुआ कबूल नहीं होती, मुशरिक की दुआ कबूल नहीं होती। लेकिन बददुआ की बात अगर आ जाए तो बददुआ काफिर की भी कबूल होती है, मुशरिक की भी कबूल होती है। कि अगर किसी काफिर को सताया जाए, किसी काफिर पे जुल्म हो जाए, किसी मुशरिक पे जुल्म हो जाए और उसकी आह निकल जाए, उसकी बददुआ निकल जाए, मजलूम की आहों में वो तासीर होती है कि जालिम के खिरमनों को जला कर रख देती है, जालिम के खिरमनों को जला कर रख देती है। और जालिम कितना पावरफुल, ताकतवर, असर रसूख वाला क्यों ना हो, वो मजलूम के आगे दुनिया ही में रुसवा होकर रहता है। हजरात, अल्लाह के नबी फरमाते हैं सलातो दावात इनला तुरद, सलातो दावात इनला तुरद, तीन दुआएं ऐसी हैं जो अल्लाह ताला कभी रद्द नहीं करता, ये तीन दुआएं कबूल होकर रहती हैं। कहा सबसे पहली दुआ दावतुल मुसाफिर, मुसाफिर की दुआ, बहालत सफ़र, इंसान जो दुआएं करता है वह दुआ शरफ कबूलियत से नवाजी जाती है। और दूसरी दुआ दावतुल वालिद, वालिद जो दुआ करता है अपनी औलाद के हक़ में, वालिद की दुआएं, जब वालिद की कबूल होती हैं तो वालिदा की बदरजे औला। और तीसरी दुआ कहा वदावतुल मज़लूम, मज़लूम की दुआएं भी कबूल होती हैं, मज़लूम की दुआ कभी रायगा नहीं जाती। आपने वो बड़ा मशहूर वाक़िया सुन रखा है, इबरतनाक वाक़िया, हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु का अहद फ़ारूक़ी में। साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन गवर्नर थे कूफा के, कूफे वालों ने हज़रत उमर के पास नाहक शिकायत की साद बिन अबी वक़ास के बारे में कि आपने कैसे शख्स को गवर्नर बनाया है जो ठीक से नमाज पढ़ना भी नहीं जानते, हमारे मसाइल में इंसाफ करना नहीं जानते, खुद तो हमें जिहाद में निकलने का हुक्म देते हैं, खुद निकलते नहीं। अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु बड़े हसास थे, जैसे ही शिकायत पहुँची फ़ौरन उन्हें माजूल कर दिया। माजूल करने के बाद ये कमेटी तश्कील दी तहकीक के लिए, और ये कमेटी कूफा गई, एक एक नमाज में, एक एक मस्जिद में जाती है कमेटी, और मस्जिद में पूछा जाता कि लोगों साद बिन अबी वक़ास जो अब तक आपके गवर्नर थे उनके बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है। तो एक मस्जिद में एक शख्स उठा, भरी जमात के सामने उसने कहा कि मैं कहता हूँ कि साद बिन अबी वक़ास ठीक से नमाज नहीं पढ़ते, नमाज पढ़ना नहीं आता उनको ठीक से, और इंसाफ करना नहीं आता हमारे कज़ियों में, और ख़ुद तो हमें हुक्म देते हैं जिहाद में निकलने का, खुद नहीं निकलते। भरी जमात के सामने, और किस सहाबी के बारे में, वो सहाबी जो रिश्ते में नबी के मामू लगते हैं, अल्लाह अकबर, और जो आशरा मुबशरा में से एक है, क्या गुजरी होगी। ज़रा सोचो कि अगर इस मजमे में आप में से कोई मेरे ख़िलाफ़ बोल दे या आप के ख़िलाफ़ बोल दे, हमारे अंदर ये तहम्मुल है कि हम बर्दाश्त कर सकें, इतने जलील क़दर सहाबी पर इतने घिनौने इल्ज़ामात। दिल टूट गया साद बिन अबी वक़ास का, दिल टूट गया, एक आह निकली उसी मस्जिद, उसी मस्जिद में साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा ऐ अल्लाह, ऐ अल्लाह, ये शख्स जो कह रहा है कि मुझे नमाज भी पढ़ना नहीं आता, नमाज नहीं पढ़ता हूँ, इंसाफ नहीं करता हूँ, मेरे कौल व अमल में तजाद है, अगर ये शख्स झूठा है तो परवरदिगारा इसकी उम्र लंबी कर दे, इसे लंबी हयात दे। ये तो बज़ाहिर अच्छी दुआ है, कहा लंबी हयात दे इसे, लेकिन दूसरी दुआ की कहा कि फ़क्रो फाके के साथ, गुरबत के साथ, भुखमरी के साथ फ़क्रो फाका मुसल्लत कर दे इस पर, लंबी हयात गुरबत के साथ, लंबी ज़िंदगी फ़क्रो फाके के साथ, वारिज़ुहु लिल फितन,
और परवरदिगार आलम इस शख्स को फितनों में मुबतला कर दे। हदीस के रावी का बयान है, मैंने देखा मेरी आंखों के सामने साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह अन्हु की ये तीनों बद्दुआएं कबूल हुईं। चुनांचे वो शख्स बड़ी लंबी जिंदगी पाया, इतनी लंबी जिंदगी पाया कि उसकी पलकें लटक गई थी, आंखें बंद हो गई थी और कोफे की गलियों में भीख मांगे हुए फिरता था। और इस बुढ़ापे में जबकि पलकें लटक गई हैं, तीसरी बद्दुआ थी फितनों में मुबतला कर दे। रावी हदीस कहते हैं, मैंने देखा इस बुढ़ापे में सड़कों से गलियों से गुजरते हुए नौजवान लड़कियों को छेड़ते हुए गुजरता था। अर्रिज़्हु लिलफितन। हजरात याद रखना, मजलूम की आंखों में बड़ी तासीर होती है जिसका अंदाज़ा कोई नहीं कर सकता। इसलिए अहादीस में आता है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते थे, अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन दावातिल मज़लूमीन, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन दावातिल मज़लूमीन, ऐ अल्लाह मज़लूम की बददुआ से मैं तेरी पनाह चाहता हूँ, मज़लूम की बददुआ से मैं तेरी पनाह चाहता हूँ। ये दुआ हमारी दुआओं का हिस्सा होना चाहिए, क्योंकि जुल्म ज़रूरी नहीं कि हम जानबूझकर ही करें, कभी कभी जुल्म अनजाने में भी हो जाता है। जुल्म हो गया हमारी जानिब से और हमें एहसास तक ना हुआ, इसलिए हमेशा इस दुआ को अपनी दुआ का हिस्सा बनाना चाहिए, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन दावातिल मज़लूमीन। और भी यही नहीं, ऐसा ही वाकिया एक और वाकिया अहद बनु उमैया का आता है। सईद बिन जैद, वो भी अशर मुबशरा में से रज़ी अल्लाह अन, उन पर एक औरत ने, उसका नाम था अरवा बिनते औस, अरवा बिनते औस ने सईद बिन जैद पे ये मुकदमा दायर किया कि सईद बिन जैद ने नाहक मेरी ज़मीन हड़प कर ली है। मुकदमा मदीने के गवर्नर मरवान बिन हकम के दरबार में गया। मरवान ने सईद बिन जैद को बुलाया, सईद बिन जैद से पूछा। सईद बिन जैद रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि मरवान, तुम जानते हो कि मैं अल्लाह के नबी का सहाबी हूँ और मैंने यह हदीस सुन रखी है कि प्यारे नबी ने फरमाया, जो शख्स किसी की नाहक एक बालिश ज़मीन पर कब्ज़ा करे, अल्लाह ताला उसके गले में सात ज़मीनों का तौक डालेगा कल क़ियामत के रोज़। अय मरवान, बताओ इस हदीस को सुनने के बाद क्या तुम समझते हो कि मैं ऐसा काम करूँगा? मरवान ने कहा कि सईद, बिल्कुल मैं जानता हूँ कि तुम बेगुनाह हो। तहम दिल टूट गया था, इनकी भी आँख निकल गई, सईद बिन जैद की आँख निकल गई। कहा, परवरदिगारा ये औरत जिसने मुझ पर मुकदमा, झूठा मुकदमा दायर किया है कि मैंने उसकी ज़मीन हड़प की है, अगर ये झूठी है तो परवरदिगारा इसकी बीनाई छीन ले, इसकी बीनाई छीन ले। वक्तुल हाफी अर्ज़िया, और जिस ज़मीन के बारे में उसने दावा किया मुझ पर, उसी ज़मीन में उसकी मौत और उसको हलाक कर दे। रावी हदीस कहते हैं वो औरत नाबीना हो गई, अंधी हो गई और अपनी किसी ज़रूरत के लिए जा रही थी कि ब्याई नहीं वही ज़मीन जिस ज़मीन के बारे में उसने दावा किया था कि सईद बिन जैद ने ना खड़प की है, उस ज़मीन में एक छोटा सा गड़ा था, उसमें गिरी और गिरकर इंतकाल कर गई। हजरात, मज़लूम की आहों में ये तासीर रहती है। जुल्म का अंजाम न दुनिया में अच्छा होता है न आखिरत में अच्छा होता है। ज़ालिम दुनिया में भी रुसवा होता है, आखिरत में भी रुसवा होता है। इसीलिए अपने आप को जुल्म से बचाओ, हमारी जानिब से जुल्म ना होने पाए, हो सके तो जुल्म बर्दाश्त कर लो मगर किसी पे जुल्म ना करो। हाँ, लैम बसत इलैया यदक लितक्तुलनी मा अना बिबासितिन यदी इलैक लिअक्तुलक। जब काबिल ने हाबिल से कहा कि मैं तेरा मर्डर कर दूंगा, हाबिल ने कहा कि करना हो तो कर ले, मैं तो तेरा मर्डर नहीं करूंगा। कहा, हदीसों में भी कहा गया कि बनना हो तो आदम के दूसरे बेटे हाबिल की तरह बन जाओ कि जुल्म बर्दाश्त करो थोड़ी देर के लिए। हालांकि इंतकाम का भी हक देती शरीयत, जालिम से इंतकाम लेने का हक देती है, लेकिन अफो दरगुजर को तरजीह देती है। कहा, मजलूम बन जाओ सही मगर कभी जालिम ना बनो, कभी जालिम ना बनो। तो हजरात, जुल्म आज ये बड़ा वसी मौजू है, बहुत सारे पहलू इसके हो सकते हैं। और जैसे हमने कहा, हमारी ज़िंदगियों में जानते पूछते या अनजाने में जुल्म दाखिल हो चुका है और हम अपनी नज़रों के सामने देखते हैं लोगों को जुल्म करते हुए, जुल्म सहते हुए। ऐसी सूरत में हमारे और आपकी ज़िम्मेदारी क्या बनती है? हमारी और आपकी ज़िम्मेदारी बनती है न सिर्फ ये कि हम दूसरों पर जुल्म ना करें, बल्कि उन सुरखा का ज़ालिमन व मज़लूमा वाली ज़िम्मेदारी, ज़ालिम का हाथ पकड़ना, ज़ालिम का हाथ रोकना और मज़लूम को उसका हक दिलाना। एक मुसलमान के दूसरे मुसलमान पर जो हुकूक हैं
उनमें से कहा गया नसरुल मजलूम, मजलूम की मदद करना। जालिम के दस्तो बाजू मत बनो कभी, जालिम का दस्तो बाजू मत बनो कभी, मजलूम का दस्तो बाजू बनने की कोशिश करो। मजलूम के साथ अल्लाह की नुसरत होती है, अल्लाह की मदद होती है, अल्लाह की ताईद होती है, जबकि जालिम के साथ अल्लाह की मदद नहीं होती। इसीलिए जालिमों की तरफ रुझान रखने वाले, जालिमों का ताउन करने वाले, जालिमों की मदद करने वाले, वो भी उसी अंजाम से दोचार होते हैं जिस अंजाम से कि खुद जालिम दोचार होता है। रब्बुल आलमीन हमें और आपको अपनी ज़िंदगियों में हर छोटे बड़े जुल्म की हर किस्म से महफूज रखे। रब्बुल आलमीन हमें और आपको मजलूमों की आहों और मजलूमों की बददुआ से बचाए। रब्बुल आलमीन हमें तादम हयात, इंसाफ और अदल के तकाज़ों पर कायम रहने की तौफीक अता फरमाए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू कव्वामीन बिलक़िस्त शुहदा लिल्लाह वलौ अला अन्फुसिकुम अविल वालिदैन वलअक़रबीन। कुरान कहता है ऐ ईमान वालो इंसाफ के अलमबरदार बनो, इंसाफ के अलमबरदार बनो, इंसाफ की शहादत दो। ये शहादत तुम्हें अपने माँ बाप के खिलाफ देनी पड़े, इंसाफ की शहादत हो तो माँ बाप के खिलाफ भी दो। इंसाफ की शहादत तुम्हें अपने रिश्तेदारों के खिलाफ देनी पड़े, अपने रिश्तेदारों के खिलाफ दो। इंसाफ की गवाही अपनी ज़ात के खिलाफ देनी पड़े, अपनी ज़ात के खिलाफ भी दो। रब्बुल आलमीन हमें और आपको इंसाफ का अलमबरदार बनाए। अल्लाह करे आमीन। वाखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।